दोस्तों, ये लड़का इस कार में टेक लेकर कॉल पर बात कर रहा था। तभी दो लड़कियां आती हैं और इस लड़के को गांव का गवार बोल के कहती हैं कि तेरी औकात कैसे हुई मेरे गाड़ी छूने की। तभी ये लड़का बोलता है कि तेरी गाड़ी कितने की होगी? वही 1-2 लाख की होगी, बस करोड़ों की तो है नहीं। जिसके बाद ये लड़कियां बोलती हैं कि तूने कभी एक साथ लाख रुपए देखे भी होंगे कि नहीं, और काफी देर तक बहस होती रहती है। तभी एक लड़का आता है जो बोलता है कि तुम लोग क्यों लड़ रहे हो। जिसके बाद ये लड़कियां इस लड़के को सारी बातें बता देती हैं। फिर ये लड़का गांव वाले लड़के से बोलता है तू जितना साल में कमाता होगा उससे कई ज्यादा इस कार के सर्विस में लग जाते हैं। फिर ये गांव का लड़का बोलता है कि तुम लोग 2 मिनट रुको, तुम लोग की औकात दिखाता हूँ। फिर इन लोगों के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले अगर आप गांव के लोगों का सम्मान करते हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर ये लड़का अपनी ब्लैक स्कॉर्पियो और 20 लाख कैश मांगा लेता है, जिसके बाद इन लोगों के होश उड़ जाते हैं और ये सब इस गांव के लड़के से माफी मांगते हैं।